ये हमारे रमन यादव जी आए हैं जो कि फिरोजाबाद से। फिरोजाबाद यहाँ से कितनी दूर होगा? 3 किलोमीटर। 3 से 4 किलोमीटर है। फिरोजाबाद बाराबंकी डिस्ट्रिक्ट बाराबंकी है। और कैसे आना हुआ आपको यहाँ पे? हमको एक फ्रिज और कूलर लेना था। फ्रिज और कूलर लेना था, तो होम डिलीवरी फ्री था या नहीं था? फ्री। होम डिलीवरी फ्री था, प्लस इनको लॉन्ग वे का एक मिक्सी दे रहे हैं जो कि 4 जार की है। जूसर भी है इसमें, और इनको ये फ्री दे रहे हैं, गिफ्ट में दे रहे हैं। तो आप क्या कहेंगे अगर किसी को कोई प्रोडक्ट लेना हो तो कहाँ पे है? दुकान का नाम क्या है? बैती बाजार जयसवाल फाइनेंस शोरूम। ठीक है, धन्यवाद। और आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।